एक दिन एक चिड़िया ने अपने चिढ़ा से बोली, मुझे छोड़कर कभी उड़ तो नहीं जाओगे? चिढ़ा ने कहा, उड़ जाऊं तो तुम पकड़ लेना। फिर चिड़िया बोली, मैं तुम्हें पकड़ तो सकती हूं, पर फिर पा तो नहीं सकती। यह सुन के चिढ़े की आंखों में आंसू आ गए और उसने अपने पंख तोड़ दिए और बोला, अब हम हमेशा साथ रहेंगे। लेकिन एक दिन जोर से तूफान आया, चिड़िया उड़ने लगी। तभी चिड़ा बोला, तुम उड़ जाओ, मैं नहीं उड़ सकता। चिड़िया बोली, अच्छा, अपना ख्याल रखना। ये कहकर चिड़िया उड़ गई। जब तूफान थमा और चिड़िया वापस आई तो उसने देखा कि चिढ़ा मर चुका था और एक डाली पर लिखा था, काश वो एक बार तो कहती कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकती, तो शायद मैं तूफान आने से पहले नहीं मरता।